तो आपने इस तरह इसके ऊपर पेट्रोल डालना है। टाइमिंग चैन डालने का तरीका यही है कि आगे से डाल के देखें, दोनों तरफ आपने हाथ डालना है। जब रूलर टाइमिंग चैन नहीं डल जाए तो आपने नरम स्प्रिंग डालना है। अब इसी को स्मार्ट बोर्ड लगाएंगे। सबसे पहले आपने टी यहाँ पे सीधा करना टॉप पे, और यहाँ पे ये टाइमिंग चैन डालने के साथ साथ हम इसके टैबलेट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो भाई क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज बाइक की टाइमिंग चैन की आवाज़ है, तो इसको सॉल्व करेंगे। क्या क्या चीज़ नहीं डलती है इसमें, क्या क्या चीज़ की प्रॉब्लम है इसमें, रूले ख़राब है, टाइमिंग चेन ख़राब है, या फिर इसका कोई और मसला है, और भी रीज़न है इसमें, तो वो आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। और उससे पहले अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। चलो आपकी सबसे पहले आपको बाइक की आवाज़ सुनाता हूँ, और उसके बाद आपको रिपेयरिंग का पूरा तरीका, पूरा प्रोसेस बताऊँगा। ये हमारे पास बाइक है, इसकी टाइमिंग चैन की आवाज़ है, तो आपको चेक करवाता हूँ कि कैसी आवाज़ है टाइमिंग चैन की, और इसमें क्या सीन है इंजन का। एक मैं अभी स्टार्ट करता हूँ बाइक, तो आपको आवाज़ चेक करवाता हूँ सबसे पहले। ये देख सकते हैं आप इंजन में कैसी आवाज़ आ रही है इसकी टाइमिंग चैन की। अब इसका टाइमिंग चैन मैग्नेट वगैरह खोलते हैं, चैसी वगैरह खोलते हैं, और टाइमिंग चैन भी दिखाता हूँ आपको। नई क्या कौन सी डालनी है वो भी दिखाता हूँ आपको। हमारे पास 1000 आ गए अभी, तो ये खुल रहा है अभी। जैसे कि मैंने आपके सामने सारा खोला है, इसका ऑयल भी निकल गया इंजन से, और पंप राड भी नीचे से खोले, स्प्रिंग वगैरह भी निकला है, रूले भी निकला है, टाइमिंग चैन भी निकल रही है। तो आपको रूले भी दिखाता हूँ और टाइमिंग चैन भी दिखाता हूँ क्या सीन है इसका। तो ये इसके टाइमिंग चैन रूले देखें आपको। तो ये रूले भी ख़त्म है इसके, टाइमिंग चैन भी तो काफ़ी काफ़ी डाउन है। तो रूले भी डालेंगे और टाइमिंग चैन भी डालेंगे, और इसका अच्छा से सील रंग लीक तो नहीं है, लेकिन स्मार्ट बोर्ड देखते हैं अच्छा डालना है कि नहीं। इसका गोल्ड टिक का जैन टूट गया, तो गोल्ड टिक के जैन डालेंगे, और डाची कंपनी के रूले हैं, और टाइमिंग चैन है क्राउन कंपनी की 84 नंबर। तो अभी सफाई हो रही है, तो सफाई के बाद अभी इसको फिट करते हैं। अभी कपड़ा वगैरह लगाएंगे, पेट्रोल की मदद से धो तो लिया, अभी कपड़ा लगाएंगे, चेसी सील रहेंगे, इसका बिल्कुल ओके है। तो वैसे ही अब इसको स्मद मोड या सॉल्यूशन वगैरह लगाएंगे, तो इसको वैसे ही फिट कर देंगे अभी। अगर पंप राड ख़राब हो, आपने चेक करना हो ख़राब है कि नहीं, तो आपने इस तरह इसके ऊपर पेट्रोल डालना है। अगर तो ऊपर पेट्रोल खड़ा हो जाए तो समझो ठीक है, अगर ना खड़ा हो तो समझो इसका काम गया, प्रोग्राम बढ़ गया इसका। तो पंप राड के ऊपर पेट्रोल नहीं खड़ा हुआ, तो इसलिए फिर हम इसको नया डालेंगे। अभी इसको जा रहा है नीचे, नया लेके आते हैं। जैसे कि पंप राड भी ख़राब था, तो ये डालेंगे क्रोन कंपनी का, ये देख सकते हैं आपके सामने, तो यही डालेंगे अभी। टाइमिंग चैन डालने का तरीका यही है कि आगे से डालें और इसको साइड की तरफ पलटी दें, तो ये साइड की तरफ मुड़ जाएगी, घुरियाँ इसकी मुड़ जाती हैं साइड की तरफ, तो फिर डाल दें, आसानी से डल जाएगी। पीछे से डालनी मुश्किल है, अक्सर लोग पीछे से डाल के बाद में आगे से तार डाल के तो फिर निकालते हैं, वो मुश्किल होता है थोड़ा सा। तो आगे से टाइमिंग चैन पीछे की तरफ डालें, ये आसानी के साथ डल जाती है। तो रूला, बड़ा रूला डाल रहे हैं अभी पीछे से, तो वो डाल के अब हमें एक हाथ आगे से एक उंगली करनी है और एक पीछे से करेंगे, तो इसकी लाइन करके तो इसको बोल्ट लगाएंगे। ये देखें, दोनों तरफ आपने हाथ डालना है ऐसे, तो जहाँ पे भी सेट होगा इसका बोल्ट लग जाएगा। बोल्ट टाइट करने के बाद आपने इसको हाथ लगा के चेक करना है कि ये फिट हुआ कि नहीं, आगे पीछे तो नहीं निकल गया कहीं पे। तो ऐसे घुमा के चेक करना है आपने। फिर ऊपर वाला रूला डालेंगे,
और इसके बाद पंप राड जो हम नया लेके आए थे वो डालेंगे। स्प्रिंग चेक करें कौन सा हार्ड है कौन सा नरम है। जब रूले टाइमिंग चेन नहीं डल जाए तो आपने नरम स्प्रिंग डालना है, सख्त नहीं डालना, हार्ड वाला नहीं डालना। जो हार्ड वाला होता है वो टाइमिंग चेन तो चलती रहती है, लेकिन रूले जो है, रूले रबड़ होता है वो ज़्यादा प्रेशर दबाव की वजह से टूट जाते हैं फिर। तो आपने कोशिश करनी है जब भी टाइमिंग चेन रूले डालने हैं तो आपने नरम स्प्रिंग डालना, सख्त नहीं करना। स्लोशन लगा लें, स्मार्ट बॉन्ड लगा लें, कुछ लगा लें। तो इसको लगा के ताकि इसकी वजह से लीकेज ना हो। और ये नट होगा, आपने अच्छी तरह से नट चेक करना है। तो इसको अब टॉप पे करने की बात, टॉप पे टॉप आपने ये टी लिखा हुआ है यहाँ पे, ये टी लिखा हुआ है यहाँ पे, कट लगा हुआ है इंजन की तरफ। ये टी को आपने इसके साथ मिलाना है। तो आगे से फिर मैं आपको आगे से भी दिखाता हूँ। ये देखिए सबसे पहले आपने टी यहाँ पे सीधा करना टॉप पे, और यहाँ पे ये देखिए आपके सामने है ये चीज़, आपने ये दाना बना हुआ है तो ये आपने इसके साथ मिलाना है। ये टाइमिंग चेन डालने के साथ साथ हम इसके टैबलेट भी चेक करेंगे। टैबलेट की आवाज़ है वो भी ख़त्म हो जाए ताकि इंजन बिल्कुल बिल्कुल इंजन की आवाज़ सुन्न हो जाए, मतलब आवाज़ ना आए, बिल्कुल नए की तरह आवाज़ हो इसकी। तो अब इसके टैबलेट चेक करेंगे। टैबलेट में जो प्ले वगैरह है तो उसको टाइट करके बिल्कुल नॉर्मल सी प्ले रख के तो इसको फिट कर देंगे। अभी लगे टपा हो गया फिट, गेयर लीवर भी लग गया है। तो अभी हमने इसको स्टार्ट कर दिया, आपको आवाज़ सुनाते हैं आवाज़ कैसी है। आवाज़ सुने इसकी। जैसे आपने सुनी आवाज़ कैसी, बिल्कुल ज़बरदस्त आवाज़ बन गई है इसकी। तो ये थी शॉर्ट सी वीडियो। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। काइंडली आप लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।